दोस्तो भारत में रेनी सीजन साल का बहुत ही सुन्दर समय होता है जिसमें चारोर हरियाली और खिलिएवे फूल होते भारत में रेनी सीजन के दवरान डाइवर्स क्लाइमिट के साथ कलरफुल फ्लावर्स भी खिलते है डेलिकेट लिलीच से लेकर वाइबरंट इबिसकेस तफ रेनी सीजन स्लावर्स देखने मिलते हैं जिने देखकर बना सुकून मिलता है तो चलिए आज देखते हैं कुछ अमेजिंग रेनी सीजन फ्लावर्स वाटर लिली जिससे लिंफिया के नाम से जाना जाता है यह एक्वाटिक प्लावर्स है जो भारत में रेनी सीजन से दोरान खिलते हैं यह खुबसुरत फुल वाइट, पीन, यलो सहीद कई रंगों में आते हैं वाटर लिली आम तोर पर हिंदू पुजा अनुष्टानों में उप्योग किये जाते हैं और ओर्नामेंटल गार्डेनिंग में भी यह बहुत ही पॉप्यूलर है रेन लिली जैसा के नाम से पता चलता है रेन लिली एक ऐसा प्लांट है जो रेनी सीजन में खेलता है रेन लिली पर सुंदर वाइट, पिंक या यलो कलर के फूल लगते हैं जो बारिस के बात खेलते हैं रेन लिली को उगना आसान है और यह भारत में एक पॉपिलर ओर्नमेंटल प्लांट है प्लुमेरिया जिसे चंपा के नाम से भी जाना जाता है यह एक सुगंधित फूल है जो मांसून के मोसम में खेलता है यह खुबसूरत फूल साउथ अमेरिका का नेटिव है लेकिन भारत में ओर्नमेंटल और मेडिसनल परपर्जिस के लिए इसे व्यापक रूब में उगया जाता है चंपा के फूल विभिन्य रंगों में आते हैं जिनमें वाइट, पीन, रेड और यलो शामील है यह फूल आम तोर पर हिंदू पूजा अनिष्ठानों में उपयोग किये जाते हैं हिबिसकस जैसे गुडहल के नाम से भी जाना जाता है यह एक प्रॉफिकल फ्लावर है जो रेणी सिजन के दोरान खिलता है यह खुबसरत फूल भारत का नेटिव फ्लावर है और इसके ओर्नामेंटल और मेडिकल परपदस के लिए व्यापक रूप से खेती की जाती है हिबिसकस का फूल कई रंगों में आता है जिनमें रेड, यलो, पिंग और वाइट सामिल है इन फूलों का उप्योक पारंपारिक आयरुवेदिक चिकिस्सा में विभिन्न वीमारियों के लिए किया जाता है और हिंदू पुझा अनिष्टानों में भी किया जाता है यह टेरेस गारडन के लिए सबसे अच्छे फूलो वाले प्लान में से एक है लोटस जिसे कमल भी कहा जाता है भारती संस्कूरती में एक पवित्र फूल है यह खुबसूरत फूल पवित्रता, ज्यान और अध्यत्मित जागूरती का प्रतिक है कमल का फूल हिंदू धन की देवी लक्षमी से भी जुड़ा है कमल का फूल पिंक, वाइट और ब्लू रंग में आता है आम तोर पर हिंदू पूजा अनिष्टानों में उप्योग किये जाते है और ओर्नामेंटल गार्डेनिंग में भी यह पॉपिलर प्लांट है मारी गोल्ड जिसे गेंदा भी कहा जाता है एक सामन्य फूल है जो भारत के मांसून के मोसम में खिलता है यह फूल पीले, नारंगी और लाल रंग सही कई रंगों में आते हैं गेंदे का उप्योग आम तोर पर हिंदू पूजा अनिष्टानों में किया जाता है और और्नमेंटल गार्डेनिंग में भी पॉप्योलर है यह फूल सूर्य से जुड़े है और सकारतमक्ता, सोभाग्य और समरुद्दी का प्रतिक है भीगोनिया भीगोनिया एक पॉप्यलर और्नमेंटल प्लांट है जो मौनसून के मोसम में खिलता है यह plant अपने रंग बिरंगे फुलो और foliage के लिए जाने जाते हैं जो pink and red से orange and yellow तक कई रंगों में आते हैं बिगोनिया low maintenance plant है जिसे indoor और outdoor में भी उगया जा सकता है आम तोर पर इसका उपयोग hanging baskets और bedding plants के रूप में किया जाता है अडेनियम जिसे desert rose के नाम से भी जाना जाता है यह succulent plant है जो मांसुन के मोसम में खेलता है अडेनियम को beautiful and colorful flowers लगते हैं जो pink and red से लेकर white and yellow तक होते हैं अडेनियम भारत में एक popular ornamental plant है और अक्सर इसे bonsai पेड के रूपे होगा जाता है butterfly pea यानि अपराजिता जिसे clitoria ternetia के नाम से भी जाना जाता है यह एक flowering plant है जो मांसुन के मोसम में खेलता है इसके उपर सुन्दर blue और white full लगते है जिनका उप्यक अक्सर चाय बनाने के लिए किया जाता है अपराजिता को उगाना आसान है और यह भारत में popular ornamental plant है पोर्चुला का जिसे moss गुलब के नाम से भी जाना जाता है यह एक low growing plant है जो मांसुन के मोसम में खेलता है इसे pink, red, orange और yellow color के shades के beautiful और bright flowers आते है पोर्चुला का एक hardy plant है जिसे उगाना आसान है और इसका उप्यक अक्षक ground cover और hanging baskets में किया जाता है भारत में वीद प्रकार के सुन्दर फूल है जो मांसुन के मोसम में खिलते है यह फूल आपके landscape में color और vibrancy के साथ साथ संस्कूरतिक और आध्यातिक महत्वा भी रखते है delicate plumeria से लेकर vibrant marigold तक प्रत्यक फूल की अपनी अनूटी सुन्दरता और आकरशन है अगली बार जब आप नेफ plant खड़ी में जाएंगे तो इन rainy season flowers plants को जरूर लेकर आगा धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कुपय हमारे चैनल को सब्स्राइब करे और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करे happy gardening